मिस्टर बीरबल जी, आपकी बड़ी चाची ने आपको याद किया है। कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर बीरबल, प्लीज पिकअप द फोन। आपकी फ़ोन की घंटी बहुत देर से बज रही है बीरबल जी। कृपया करके एक बार फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। शायद किसी को अर्जेंट बात करनी हो आपसे। मिस्टर बीरबल, प्लीज पिकअप द फोन। कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए एक बार।